पौधा धूप से जल रहा होता है। कबूतर पौधे को अपने पंखों से ढक लेती है, फिर उसे पानी डालती है और उसका ख्याल रखती है। अब नारियल का पेड़ बड़ा हो जाता है, फल लग आते हैं। कबूतर अब फलों को खाती और उसी पेड़ पर एक घोंसला बनाती है और पेड़ के साथ रहने लगती है। लेकिन एक दिन एक ट्रेन उसी पटरी पर आ जाती है। कबूतर ट्रेन को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है। पेड़ टूट जाता है, घोंसला भी नीचे गिर जाता है। लेकिन अगले दिन उसी टूटे पेड़ से एक नया नारियल का पौधा उगाता है। लेकिन कबूतर फिर भी रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।